सबसे पहले पेंसिल से आप एक सी शेप बनाएं और उसके बाद में उसमें हमें इस तरह से पेंट करना है, हाफ पेंट करना है। और कलर में हल्का सा वाटर मिक्स करके 0 नंबर ब्रश की हेल्प से हमें बहुत थिन लाइंस बनानी हैं। फ्लावर बनाने के लिए स्माइली शेप में हमें इसी तरह से थिन लाइंस बनानी है।